अस्सलामुअलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। तो वेलकम है आप सब लोगों का फर्जी डॉक्टर व्लॉग के वन अंदर व्लॉग के अंदर। और इस वक्त हम हैं मरी नथिया गली के पास। तो उधर हैं वो माशाल्लाह नज़ारा यार। हम ज़रा जल्दी आए हैं, बर्फ़ वाले मौसम में नहीं आए। बहुत ख़तरनाक है बर्फ़ वाला मौसम इस पाकिस्तान में भाई, इसलिए इस इलाके में ऐसे दिनों में ही आना चाहिए जहाँ ज़्यादा बर्फ़ भी ना हो। तो अभी हम ठहरे हैं नाश्ता करने के लिए, नाश्ता कर रहे हैं, कर लिया है, बाकी घर वाले कर रहे हैं। मैं घर वालों के साथ बेसिकली आया हूँ, घर वाले और दोस्तों के साथ, तो उनके साथ ही एंजॉय करने आए। या गली की तरफ जाएंगे, ये वहाँ ही कहीं हम रुके हैं रास्ते में, मुझे नहीं लोकेशन का पता, मैं फ़र्स्ट टाइम आया हूँ मरी। तो मुझे उम्मीद है पिछला व्लॉग तो आपको सिंपल ही लगा होगा। वो सिर्फ फैसल मस्जिद गए थे फजर की नमाज़ पढ़ी, देखते बहुत ज़्यादा लोग आ गए, तो वहाँ से हम निकले मरी की तरफ। अभी वही मरी में ही हम इस वक्त स्टे किया हुआ है। तो 1 hour later भाई नवा एक्सपीरियंस हो रहा है जी। चला ये मुँह ही नहीं उठाने जगह है भाई। क्या हाल है भाई? ये तो देखो भाई हाथ लाए। ये मेरा फैन देखो गाड़ी के साथ लटका हुआ है। मैं पीछे देखें भाई, पीछे से भी दिखा रहा हूँ मैं। गाड़ी के ऊपर जा रहे हैं, ऊपर है कि नहीं तो पैदल हो ही नहीं जानी, तो फिर गाड़ी ली है। कसमें जिटी गड्डी खतरनाक चार रहा हूँ, मेरा तरा पूरा निकल रहा पिया। सुल्तान भाई बिल्कुल सही है। मैं देना वही नहीं लेने देगा, चंगा नहीं लेना है। मेरे बार तरा मारता पाया मेरा। क्या बात है ऐसे पूरे 0.5 इस वक्त तो ये व्यू अच्छा लग रहा है भाई। अंदर वाली जगह अंदर 20 minutes later भी नहीं है इधर भाई। मार जाऊं छलांग धक्का नहीं मारना, जरा भी छाल मार के दे थल्ले। इतने कुत्ते होने निष्कर सरकारी तेरी है ना, तेरी जगह सारी हो, तू इतने फिरदा तुरदा रहना भाई। तेनू अपने घर दे नहीं पता? कसम है अल्लाह करके उत्ते आए हैं, अल्लाह करके। नहीं कहाँ आ गए हैं, बस आ गए हैं कहीं ना कहीं। क्यों भाई समझ नहीं आ रही। बस अल्लाह का नाम लैके उत्ते आ गए हैं। उत्ते जरूर चार आए हैं, हूँ इतों ही उत्ते चढ़न लगे हैं। फिर उत्ते चढ़ लगे और इससे भी ऊपर जाएंगे भाई। उत्ते चढ़ने यहाँ पे आए, पता नहीं कितने चढ़ने पे, कोई पता नहीं है भाई। मशक पूरियां की है मात भाई, शक्कर भरियां जो भी है। छोटी तो बगैर तो बाकी काम नहीं चलना थे। मेरे कुछ बूट ड्रेसिंग ले आए ने। उल्टी एक बंदा पुठा हो गया जी। हम यहाँ से शॉर्टकट लेंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह हैया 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 आय अल्लाह। अपन आ गया अकेला और हमारी प्रमोशन हो गई है, स्टिक मिल गई है। स्टिक से काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ा है यार। तो अभी मैं ज़रा सांस फूला हुआ, ऊपर चढ़ के मिलते हैं आपको। इस टाइम फुल वाइल्ड लाइफ एंजॉय हो रही है यार। हाय अल्लाह, कसम थक गई फुल्ली। उत्ते जाके और की लबने। वो एक बहुत ही प्यारा व्यू दिखाता हूँ। तकरीबन हम ना ज़मीन से 4 किलोमीटर ऊपर आ गए हैं। और ये देखें व्यू, ऊपर जाके और प्यारा हो जाएगा यार। यहाँ से देखें कुदरत, वाओ ब्यूटीफुल के निजाम की। हाँ वाह क्या कहते हैं, लाइन शेर पहाड़, लाइन से लाइन। हाय, और अभी थोड़ा सा और ऊपर चढ़ना है। ऑलमोस्ट चोटी पे पहुंच गए हैं, बस थोड़ा सा रह गया। सहन करने पैंदे जी कसम से। हाय आओ देख माशाल्लाह जी भाई, आ जाए भाई। कैसा एक्सपीरियंस रहा है अभी तक? भाई
ਥੱਕ ਗਏ ਆ ਥੱਕ ਗਏ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਲੰਮਾ ਪੈਣਾ ਤੇ ਗਿਲਟਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਰੋਣਾ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਆ ਨਾ ਤੇ 3 hours later. हाय अल्लाह तेरा शुक्र फाइनली चोटी पे पहुंच गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह भाई हिचकी लग गई चढ़दे लोगों ਨੂੰ ਪਿਆਸ ਪਿਊਸ ਲੱਗਦੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹਿਚਕੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਹਾਏ ਅੱਲਾ ਹਾਏ थोड़ा सा और माशाल्लाह व्यू पर ही अच्छा व्यू है आए आए ਹੁਣ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ अच्छा तो फाइनली पहुंच गए हैं रूम हम माउंटेन टॉप पे ऑलमोस्ट और व्यू इन्ना कोई खास नहीं मैंने लगा बस एवं है व्यू यार इधर से वीडियो अच्छी आएगी क्योंकि सूरज का वो इस तरफ है कसम से चल के थक गए हैं तकरीबन 3 किलोमीटर तो चले ही होंगे ऑलमोस्ट जहाँ तक मुझे लग रहा है और ये थोड़े से पहाड़ों पे बर्फ़ है और ये पीछे से थोड़ा सा अच्छा आप कभी टॉप पे आए यहाँ से कभी ना कोई चीज़ ले खाना एक तो महंगी बहुत है और इनके ना क्वालिटी बहुत ही घटिया क्वालिटी है इनकी चिप्स की और उसके अलावा बाकी चीज़ों की सिर्फ वो जो मिलती हैं प्रिजर्व वही चीज़ें अच्छी हैं इनकी कभी नहीं इनसे ले खानी हाँ अल्लाह तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह हम उतर गए हैं नीचे मैं बताता हूँ क्या नाम है यार इसका यहाँ से पढ़ लो यार कहाँ पे तकरीबन 3 से 3.5 किलोमीटर ऊपर है पहाड़ से फिर आता है उतर जाते वक्त हमारा 3 घंटे लगे हैं आते वक्त आधे घंटे में नीचे हाँ ये है ये देखो यहाँ पे ऑलमोस्ट और इसी के साथ ही निकले हम बाहर अल्लाह अच्छा अभी फारग होके वापस जाते हुए हम किने जाना है जी किने जाना है आयो केवल आपने देखा कि हमने माउंटेन टॉप मशकरी जो माउंटेन है ना उसके टॉप पे हाइकिंग की है तो काफ़ी ज़्यादा थक गए हैं सारे के सारे और मेरी टांगों में तो इस वक्त ना जवाब दे दिया हुआ है फुल ऐसे क्रैम्प्स नहीं होते बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स हो गए हैं और इस वक्त दर्द कर रहे हैं मिलते हैं अब आपको अगले ब्लॉग में तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें अल्लाह हाफिज़।